एक बंदर और उसका बच्चा सड़क पर बर्फ से ट्रेन बनाते हैं। वे दोनों बहुत खुश हैं और बर्फ से खेलते हुए ट्रेन की आकृति बनाते हैं। बंदर पहले इंजन बनाता है, गोल और मजबूत। फिर बच्चा उसके पीछे डिब्बे बनाता है, एक के बाद एक। वे बर्फ की छोटी छोटी गाड़ियों को जोड़ते जाते हैं। बंदर पत्तों और लकड़ियों से पहिए और छत बनाता है। बच्चा ठंडी हवा में ताली बजाकर खुश होता है। थोड़ी ही देर में बर्फ की एक प्यारी सी ट्रेन तैयार हो जाती है। दोनों उसे देखकर बहुत खुश होते हैं। फिर वे उसमें बैठने की नकल करते हैं और छुक छुक की आवाज निकालते हैं। सड़क पर गुजरते लोग रुक कर हंसते हैं और उनकी ट्रेन की तारीफ करते हैं।